तीसरो चरण। अब जो मैं थाने बता रही हूं वो चल रही है कौन सो चरण, पहलो चरण, जो चलेगा 1897 से 1915। इस चरण में नेतृत्व जो है वो शुद्ध आदमी करे, राकेश टिकेत कुण होगी। दूसरे चरण में बलवान पुनियो आओगो, थोड़ा सो उग्र स्वभाव का, इम पहले शुद्ध एकदम शुद्धि तरीकों चाले, इम थोड़ो सो दबंग आदमी आ जाए कौन से हम दूसरे